अरे यार ये घूमने उमने के चक्कर में कहाँ से कहाँ आ गए हम। अरे यार भाई हमको क्या मालूम, हम खुद ही पहली बार आए हैं इधर यार। अरे यार कोई तो है ही नहीं इधर। भाई वो देख। अच्छा। भाई हमें जंगल से बाहर जाना है, इधर कोई रास्ता हो तो बताओ ना यार। अरे यार मैं खुद ही 2 दिन से इधर उधर घूम रहा हूँ, मुझे रास्ता नहीं मिल रहा है यार। तो फिर क्या करेंगे यार। अरे यार भाई मुझे बहुत डर लग रहा है यार, इधर इस जंगल में कहीं कोई जानवर आ गया तो खा गया तो। हाँ भाई आवाज भी आ रही है, तू सही कह रहा है, इधर यार भूत भाई भी रहता है।